पापा रब्बी की कर रहे हैं आज। पापा लेट हो गए ना, 3 o'clock हो गए दिन दे। रब्बी स्कूल से आ गया ना, और मुझे ठीक है बढ़िया। तो हम जा कर रहे हैं, हम जा रहे हैं पापा के ऑफिस। क्यों, रब्बी बताएगा। मैंने अपने लिए ना पार्सल बनाया था। तो रबदीप का एक पार्सल आया जिसको लेने के लिए जा रहे हैं, और पार्सल में क्या है वो आगे बताएंगे। क्यों रबदीप? ठीक है, ठीक है। तो उसमें क्या है, रबदीप को मना कर दिया, बताएगा नहीं आपको। ऑफिस में जाएंगे, ऑफिस से पार्सल उठाएंगे, और फिर घर आएंगे, फिर उसका क्या करेंगे, उसका अनबॉक्सिंग करेंगे। चलो, तो अब हम जा रहे हैं अपने ऑफिस की तरफ। आज मौसम बहुत बढ़िया है ना। रोड पार करने से पहले लेफ्ट देखो, फिर राइट देखो, और फिर लेफ्ट देखो, फिर राइट देखो, फिर देखते रह जाओ। चलो ना। तो एक प्रॉब्लम आ गई है, वो कौन सी प्रॉब्लम रवि बताएगा। पानी लीक हो रहा है। कहाँ से हो रहा है? यहाँ। तो अभी फ्रंट डोर के ऊपर से रवदीप के पैरों पे पड़ा चीटा, और वो कह रहा है कि कहीं से पानी आ रहा है। और जब मैंने देखा यहाँ से पानी निकल रहा है, तो मैंने अपना हाथ लगाया, हाथ गीला हो गया मेरा। कुछ तो गड़बड़ है दया। हाँ देखो बंदे दया, कुछ तो गड़बड़ दया, कुछ तो गड़बड़ है दया। फ्रेंड्स, मैं अपना पार्सल मार्केट से ले आया हूँ। चलो अब इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। चलिए शुरू करते हैं। मैंने क्यूब ले लो 4M 4x4 मैग्नेटिंग का मंगवाया था। इसे भी खोल लेते हैं। फ्रेंड्स, ये हमारा ड्रिफ्ट का 4x4। आइए इसे ओपन करते हैं। ये एक्सेसरी बॉक्स, वाह, रेड कलर का पाउच। क्यूब ले लो, ये ट्यूटोरियल मिला है, और मेन क्यूब हमारा यहाँ पे है। क्यूब ले लो, ये हमें क्यूब ले लो की तरफ से एक ब्लैक कलर का स्टैंड मिला है, और मेरे पास एक और स्टैंड है जो 3x3 क्यूब ले लो का है, वो भी सेम इसी पैकेज में आया था। ये हमारा क्यूब ले लो का 3x3 है, मतलब 4x4 है। इसकी फर्स्ट टर्न करके देखते हैं। वाओ, और थोड़ी देर चलाऊंगा, इससे ये सही हो जाएगा बिल्कुल। ल्यूब अंदर से है, बहुत अच्छा है। ये हमें मिला है ये स्टैंड के साथ क्यूब ले लो का। ये ट्यूटोरियल है। मुझे 4x4 सॉल्व करना तो आता है, तो हमें इस ट्यूटोरियल का कोई ज़रूरत नहीं है, पर अगर कोई प्रॉब्लम हो तो इससे हम कुछ सीख सकते हैं। बाकी हम इसे साइड में रखते हैं। फ्रेंड्स, ये थी हमारी क्यूब की अनबॉक्सिंग। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे, लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कीजिए। बाय बाय।